अस्सलाम वालेकुम जी। आप सब लोग कैसे हैं? तो आज की रूटीन में क्या बनेगा, ये मैं बनाने लगी हूँ चिकन पॉप्स। तो ऐसे ही दोपहर को बैठी सोच रही थी कि शाम को क्या चीज़ बनाई जाए कि जो बच्चे भी बड़े शौक़ से खा लें, क्योंकि घरों में यही मसाइल होते हैं कि बच्चे जो है ना वो शौक़ से नहीं खाते, उनको बस चटपटी चीज़ें चाहिए और कुछ नहीं। तो मेरा भी ये ज़हन होता है कि चीज़ बंदा फिर वही बनाए जो बच्चे शौक़ से खा लें। आजकल के वैसे भी ना बच्चों को ना बाहर के खाने लगे हुए हैं, आपको सही बताऊं। क्या ना भूख नहीं है तो जब कहे ना जाओ शवारमा ले आओ, पिज़्ज़ा ले आओ, ऐसी चीज़ें ले आओ जो तुम्हारा दिल करता है, वो बड़े शौक़ से ऑर्डर करनी है, फिर इनको भूख भी लग जाती है। अब मैंने ना डिसीजन कुछ ऐसा लिया है कि मैंने कहा कि मैं ना साथ में मेरी वीडियो बन जाया करेगी और साथ में ही ना मैं इनकी पसंद की कुछ ना कुछ चीज़ बना दिया करूँ। तो देखें कब तक मैं कामयाब रहती हूँ। मेरी भी कुछ मसरूफियत असल में ऐसी है ना, अगर 2 दिन मैंने बना ली ना, तीसरे दिन मैंने ऐसे बिज़ी होना है कि वो ना कुछ बनना नहीं है मुझसे। ये देख लेंगे हैंडल ही इतना सख्त हुआ है। ऐसे छोटे छोटे गैजेट्स घर में होने चाहिए जिसकी वजह से ना काम आसान हो जाता है। अब मैंने पहले सोचा कि मैं चॉपर में इसको चॉप कर लूँ, फिर दिल में आया कि अब इतना वो चीज़ें ज़रूर बिखेरनी है, मैं इसी पे गुजारा करती हूँ आज। मैंने ना सब्ज़ मिर्चें ले ली हैं, अदरक ले लिया, साथ में लहसुन ले लिया। इन सारी चीज़ों का मैं पेस्ट बना लूँगी अच्छे से। मोहित को भेजा था जाओ चिकन लेके और उसके छोटे छोटे पीसेस करवा के लेके आने, वो ला के रख गया। उसको भी जल्दी थी, उसने आज ग्राउंड में जाना था खेलने के लिए। पहले तो मान ही नहीं रहा था कि आप सुबह सुबह चीज़ें मंगवा लिया करें, इस टाइम पे नहीं मैंने जाना। मैंने फिर उसे कहा चलो बैठ के तुम फिर बनाओ, मैं ले आती हूँ। माओ के पास हरबे भी तो इस तरह के ही होते हैं ना। फिर ले आया, खैर माशाल्लाह से अब चला गया हुआ बाहर। इसमें ना चॉपर में ये है कि ज़रा जल्दी हो जाता है काम, इसमें थोड़ा सुकून से होता है, चीज़ें फंस जाती हैं। इसमें लहसुन के ना थोड़े से पीस फंसे हुए हैं। देखें जी, ये है मेरा चिकन। मैंने ना इसके छोटे छोटे पीसेस करवा लिए, ऐसे इतने साइज़ में पीस होते, बल्कि उसने ये थोड़ा ज़्यादा ही छोटे कर दिए ये वाले पीसेस। ये पीसेस करवा लिए मैंने और इसको मैंने ना धो लिया था अच्छे तरीके से। अब इसकी मैरिनेशन कर लेती हूँ। अच्छा, इसमें ना सबसे पहले तो मैं डालूँगी चिली सॉस। थोड़ा सा इसमें सिरका जाएगा और ये सोया सॉस। ये ऐसी चीज़ें तो तकरीबन सारे घरों में मौजूद होती हैं। और ये देखिएगा ना कि चीज़ें सारी वही हैं जो आम रूटीन में ना आपको अपने किचन से ही अवेलेबल हो जानी है।
ये नमक जो है ना वो आपने अपनी ज़रूरत के तहत डालना है, जितना आप शौक़ से खाते हैं। फिर इसमें वैसे ना दड़ा मिर्च डालते हैं। मैं लेने के लिए किचन में गई तो वो ख़त्म हुई थी, मैंने कहा चलो फ़िलहाल इसी को डाल लेते हैं। हल्दी आपने ज़रूर डालनी है क्योंकि इसके बड़े फ़ायदे होते हैं और इससे कलर भी अच्छा आएगा। फिर ये वाला जो है ना खुश्क धनिया, ये अब क्या रह गया, गरम मसाला। ये मैंने इसमें ना अब कॉर्नफ्लोर डालना है। मम्मा मुझे कैंची दे। ये इनको ना सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसमें ये कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा आपने क्रिस्पी करने के लिए ना इसमें कॉर्नफ्लोर डाल देना। और ये बेसन भी थोड़ा सा डलेगा इसके अंदर। ये देख लें कि ये चीज़ ऐसी आसान सी रेसिपी है कि इसमें वो तमाम चीज़ें जो घर में आपके किचन में मौजूद है ना, सिर्फ वही यूज़ होनी है। एक चम्मच और डाल देते हैं। अब मैंने इसमें ये एडिशनल है, आप इसमें अगर चाहें तो अंडा डाल लें, नहीं तो फिर ना भी डालें तो इतना ज़रूरी नहीं है। मैंने इसमें 2 अंडे डाल लें। अब इसको ना बहुत अच्छे से मिक्स करके ना इसको ना 1 घंटे के लिए ना आपने फ्रिज में रख देना। ये देखिए, चलिए ठीक है। अब मैं इसको ना एक कम से कम आधा पौने घंटे के लिए मैरिनेशन मैंने करके रख दिया। इसको स्टे करेंगे हम और इसके बाद मैं फ्राई करूँगी। थोड़ी देर के बाद आपसे मिलूँगी। आपने कहीं नहीं जाना और मेरा ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, तो इंशाल्लाह ताला फिर मैं आपको बाकी बताती हूँ। ये लेंगे, सबसे अहम चीज़ तो मैं भूल ही गई इसमें डालना। ये जो अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया था ना, ये भी तो इसमें डालना है ना हमने। ये मैंने ना अब इकट्ठा बना लिया था, मैंने कहा कल के भी मेरे काम आ जाएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसमें थोड़ा सा ना नमक मिर्च का टेस्ट सही लगेगा। मुझे बिल्कुल ऐसा टेस्ट है जैसे हम फिश नहीं खा रहे, वो वाला टेस्ट आ रहा है। बहुत मज़े का। मैंने ये चाहा था कि ऑयल भी चेक हो जाए, गर्म हो गया और उस आग में इसकी नमक मिर्च चेक हो जाए। बहुत अच्छा। आप भी चेक कर लो इधर। ये जी, अब मैं इसको एक नहीं मैं डाल सकती क्योंकि बहुत टाइम लगेगा ऐसे चम्मच से डालने, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में ना गैस का भी बड़ा इशू है। काल गले बनाई जानी है। काल वाली वीडियो देख ली है आपने नज़ीम भाई? नहीं, मैं तो चला गया। फिर देख लेना। ये और है, एक ही बना रहे। ये है चिकन पॉप्स। अच्छा, बैठ जाओ, खा के चले जाना। अच्छा, ये देख लें, हर घर में यही कुछ है कि बच्चे ना शवारमा, पिज़्ज़ा, बर्गर, नगेट्स ये चीज़ें खाना ज़्यादा शौक से खाते हैं।
अब वो भाई मेरा आया था तो मैंने उससे कहा कि बैठ जाओ, खा के चले जाना। कहता नहीं, छोटे बेटे को ना बर्गर शवारमा ला के देना बाजार से, इसलिए बैठ नहीं सकता। वही कहा ना कि आजकल के ना बच्चे जो है ना वो इन चीज़ों पे लग गए हैं। मैंने ना फ्राई पैन में आज यूज़ किया, मैंने कहा मैं कढ़ाई में बनाऊंगी ना ज़रा जल्दी बन जाएंगे। फास्ट दौर है, फास्ट ही काम सही रहते हैं। चले आज तो मैं बना रही हूँ अपने चिकन पॉप्स। तो मैं नेक्स्ट बनाऊँगी बिरयानी, क्योंकि ये मेरी एक ख़ास सब्सक्राइबर हैं, वो मेरे व्लॉग सारे बड़े शौक से देखती है। तो उसकी फरमाइश है कि चिकन बिरयानी को भी ना आप रेसिपी बताएं, उसको बनाएं। शीज़ा नाम है उसका, और उसकी फरमाइश, भरपूर फरमाइश उसकी पे। मैंने ना इंशाल्लाह ताला कल फ्राइडे है, कोशिश करूँगी कि मैं आपको ना चिकन बिरयानी बना के खिलाऊँ। तो आप लोग भी ना देखिए, मेरी बात सुने, ये सिर्फ ना हम लोग कामयाब होते हैं आप लोगों की वजह से। तो आपका बहुत बहुत शीज़ा साहबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इतने प्यार से हमारे व्लॉग देखती हैं। तो इसको लाइक किया करें, कमेंट्स भी किया करें, और साथ अपनी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी किया करें हमारी वीडियो को। तो एक दफ़ा फिर आपको दिल से थैंक्स बोलती हूँ। थोड़ा सा बड़ा निकाल के दिखाती हूँ। आप इसको टेस्ट करके बताओगे कि देखो, इसको टेस्ट करो। ये चिकन पॉप्स जो होते हैं ना, ये बोनलेस चिकन के होते हैं, और इसके ना ये जो पीसीज है ना, थोड़ा ज़्यादा छोटा करवा लिया था बेटे ने इसको, मतलब में पता नहीं था मैंने क्या बनाना। तो आप इसे थोड़ा सा साइज़ में बड़ा रखिएगा। वैसे तो इसमें मैंने फिर थोड़ा सा चिकन दूसरा हड्डी वाला भी शामिल कर दिया था, मुझे लग रहा था कि कम है, क्योंकि आपको पता है कि बच्चों को ना जो चीज़ पसंद आ जाती है ना, बस फिर वो उनको ये होता है। क्योंकि जैसे कि मैंने कल जो रेसिपी बनाई थी ना हरियाली चिकन, तो आप यकीन जानिए कि वही ना फिर चिकन ला के ना उसी टाइप का उसके लेग पीसीस वगैरह ला के फ्रिज में रख दिया कि मुझे वो बना के देंगे। मुझे कल बड़ा अच्छा लगा। अब जिसने टेस्ट किया, मुझे टेस्ट का बताए कैसा टेस्ट बना। चिकन पॉप्स माशाल्लाह बहुत मज़े के बने हैं। मैंने वैसे एक ही चेक किया था, मामा से पूछो, इसने काफ़ी सारे चेक कर लिए। तो मामा बता कैसा टेस्ट कैसा बना, सही से बताना। मछली देखा, मैंने भी खाते हुए जो टेस्ट किया था, मैंने भी उसमें यही कहा था कि फ़िश वाला टेस्ट आ रहा है इसमें। वो जो फिंगर फिश होती है ना, फिंगर फिश, वो वाली। लाइक कर दो गाइस। तुम बताओ, तुमने इसको लाइक किया कि नहीं? जी जी, मेरी नमाज का टाइम हो रहा है वैसे। बोलो
चले ठीक है, इसके साथ ही अब आपने देनी है हमें इजाज़त। इंशाल्लाह ताला हम नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।